नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विक्रम और मैं हूं आप लोगों का दोस्त। जो कि इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूं जनरल साइंस। जी हाँ, तो जनरल साइंस का एमसीक्यू बेस्ड क्वेश्चन। जी हाँ दोस्तों, और ये पार्ट 1 है। जी हाँ, तो ये पार्ट 1 है जिसमें हम सारे जितने भी जनरल साइंस से क्वेश्चन बनते हैं उनके पार्ट 1 लेकर आए हैं, और ये बिल्कुल एक्सप्लेन्ड है। जी हाँ, तो बिल्कुल एक्सप्लेन्ड, शॉर्ट में नहीं है, ये बिल्कुल एक्सप्लेन किया हुआ है। जी हाँ दोस्तों, तो दोस्तों इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं, अगर आपने हमारे चैनल स्टडी वाईफाई जीके की दुनिया को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो नीचे के दिए गए रेड बटन को दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और साथ ही साथ बगल वाले बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों को मिल सका। साथ ही साथ दोस्तों, अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगता है तो लाइक कर दीजिए और ज़्यादातर लोगों को शेयर भी कर दीजिए ताकि हर किसी को ये वीडियो मिल सके। तो चलिए दोस्तों, हम शुरू करेंगे पहले क्वेश्चन से। तो हमारा पहला क्वेश्चन में बोला जा रहा है, जी हाँ, तो हमारा पहले क्वेश्चन में बोला जा रहा है एक्सरे का आविष्कार किसने किया। जी हाँ, तो एक्सरे का आविष्कार जो है वो किसने किया। ए में ऑप्शन है रोएंटजन, बी में गैलीलियो, सी में राइट ब्रदर और डी में जे रॉबर्ट ओपेनहीमर। जी हाँ, तो ओपेनहीमर। अगर आपको आंसर मालूम है तो आप कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट कर सकते हैं, या फिर कोई प्रॉब्लम है तो भी आप कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट कर सकते हैं। और इस वीडियो का पीडीएफ, जी हाँ, तो इस वीडियो का पीडीएफ भी हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक के स्वरूप दे रखा, आप चाहे तो डाउनलोड कर सकते हैं, या फिर हमारे टेलीग्राम लिंक से जुड़कर, जी हाँ, तो टेलीग्राम लिंक से जुड़कर वहाँ से भी आप पीडीएफ प्राप्त कर सकते हैं, जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। तो चलिए दोस्तों, देख लेते हैं एक्सरे का आविष्कार किसने किया। तो एक्सरे का आविष्कार जो है वो रोएंटजन ने किया है। जी हाँ, तो एक्सरे का आविष्कार रोएंटजन ने किया है। इसका सही आंसर है रोएंटजन। और रोएंटजन जो हैं वो जर्मनी के हैं। जी हाँ, तो जर्मनी के हैं, और इनका पूरा नाम विल्हम कॉनराड रोएंटजन है। जी हाँ, तो विलियम कॉनराड रोएंटजन है, और ये 1901 में, जी हाँ, तो 1901 में भौतिकी में नोबेल पुरस्कार विजेता रह चुके हैं। जी तो नोबेल प्राइज के विजेता रह चुके हैं। रोएंटजन ने जो है एक्सरे की खोज 1895 में की थी। जी हाँ, तो रोएंटजन ने एक्सरे की खोज 1895 में की थी। अब चलते हैं ऑप्शंस की ओर। तो ऑप्शन में था गैलीलियो। तो गैलीलियो जो है वो टेलीस्कोप, जी हाँ, तो गैलीलियो जो है वो टेलीस्कोप के खोज करता है। जी हाँ, तो टेलीस्कोप के खोज करता है। और राइट ब्रदर आपको पता ही होगा, हवाई जहाज के खोज करता है। और जे रॉबर्ट ओपेनहीमर ये परमाणु बम, जी हाँ, तो परमाणु बम के खोज करता है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो हमारा अगला क्वेश्चन जो है कुछ इस प्रकार से बोला जा रहा है, जैसे तुम्हारा कुछ इस प्रकार से है, वायुमंडल के, जैसे तो वायुमंडल के ऊपरी भाग में ओजोन परत हमारी रक्षा किससे करती है। जी हाँ, तो ओजोन परत हमारी रक्षा किससे करती है। ऑप्शन ए में है विकिरणों से, बी में पराबैंगनी किरणों से, सी में ज्वलन किरणों से, डी में हानिकारक किरणों से। तो दोस्तों इन ऑप्शन में से क्या सही होगा ये आप अपने कमेंट बॉक्स में जाकर लिख सकते हैं। आंसर तो मैं बता ही दूंगा। तो इसका सही आंसर है पराबैंगनी किरणों से। जी हाँ, तो ये जो है ओजोन परत जो है हमें पराबैंगनी किरणों से बचाती है। इसका आंसर क्या है, तो पराबैंगनी किरणों। जी हाँ, तो इसे अल्ट्रा वायलेट रे, जी हाँ, तो इसे अल्ट्रा वायलेट रे भी कहा जाता है। चलते हैं इस किरण के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। ये किरण सबसे हानिकारक किरण होती है। जी हाँ, तो ये किरण बहुत ही सबसे ज़्यादा हानिकारक होती है और डीएनए को नुकसान पहुंचाती है। जी तो अल्ट्रा वायलेट किरण जो है वो डीएनए को नुकसान पहुंचा सकती है। इससे त्वचा का कैंसर होता है। जी हाँ, तो इससे त्वचा का कैंसर होता है। ये किरणें यूवी ए किरणों की तुलना में हानिकारक होती है। कुछ, जी हाँ, तो होती है, यह कुछ प्रकार के त्वचा कैंसर और सरबन के कारण भी बन सकती है। और जो है हमारा तीसरा में सॉल्यूशन जो है बोला जा रहा है यह जीवन के, यह, जी हाँ, तो यह जीवन के सभी स्वरूपों के लिए खतरनाक है। हालांकि यूवीसी, जी हाँ, तो यानी कि ऑप्शन सी जो है किरणों को ओजोन परत द्वारा फिल्टर किया जाता है, जो कभी भी
पृथ्वी तक नहीं पहुंचती। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो हमारा अगला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से पूछा जा रहा है। जी हाँ, तो पास्कल किसका मात्रक है? जी हाँ, तो पास्कल जो है वो किसका मात्रक है? ऑप्शन ए में है ऊर्जा का, बी में दाब का, और ऑप्शन सी में है गति का, और ऑप्शन डी में है उष्मा का। तो इसका सही आंसर जो है दोस्तों आप हमारे कमेंट बॉक्स में बताइए। तो इसका सही आंसर जो है दाब का। जी हाँ, तो पास्कल जो है वो दाब का एसआई मात्रक है। जी हाँ, तो दाब का एसआई मात्रक है। और देखते हैं क्वेश्चन के सॉरी ऑप्शन की ओर। तो ऑप्शन में था ऊर्जा का मात्रक, तो ऊर्जा का मात्रक जूल होता है, उष्मा का मात्रक जूल होता है, और गति का मात्रक जो है मीटर प्रति सेकंड होता है। जी हाँ, तो मीटर प्रति सेकंड होता है। अब देख लेते हैं एस आई। तो एस आई है क्या? तो एस आई जो है वो इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ यूनिट। जी हाँ, तो इंटरनेशनल सिस्टम ऑफ यूनिट्स है, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय मानक प्रणाली है एस आई होता है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो हमारा अगला क्वेश्चन जो है कुछ इस प्रकार से है। जी हाँ, तो कुछ इस प्रकार से है। कहा जा रहा है मोटर कारों के, जी हाँ, तो मोटर कारों के हाइड्रोलिक ब्रेक पर कौन सा नियम लागू होता है? ऑप्शन ए उष्मा का नियम, ऑप्शन बी गतिज का नियम, ऑप्शन सी पैस्कल का नियम, ऑप्शन डी आवेश का नियम। तो इसका सही आंसर है जो दोस्तों वो है पास्कल का नियम। जी हाँ, तो हाइड्रोलिक ब्रेक में जो है वो पास्कल का नियम जो है अप्लाई होता है। देखते हैं पास्कल का नियम है क्या। कहा जा रहा है द्रव में, जी हाँ, तो द्रव के किसी स्थान पर लगाया गया दाब बिना काम हुए, जी हाँ, तो बिना काम हुए समान रूप से चारों ओर संचरित हो जाता है। जी हाँ, तो संचारित हो जाता है। ये पास्कल का नियम था। द्रव चलित ब्रेक या हाइड्रोलिक ब्रेक जिससे बल को संचारित किसी द्रव के माध्यम से होता है। जी हाँ, तो किसी द्रव के माध्यम से होता है। द्रव के रूप में एथिलीन ग्लाइकॉन, जी हाँ, तो एथिलीन ग्लाइकॉन का प्रयोग किया जाता है। जी हाँ, तो एथिलीन ग्लाइकॉन का प्रयोग किया जाता है। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो हमारा अगला क्वेश्चन जो है कुछ इस प्रकार से है। हीरे की, जी हाँ, तो हीरे की चमक का क्या कारण है? जी हाँ, तो हीरे की चमक का क्या कारण है? ऑप्शन ए में है प्रकाश का बाहरी अपवर्तन, बी में प्रकाश का आंतरिक अपवर्तन, सी में बहुलित आंतरिक परावर्तन, और डी में बहुलित बाहरी परावर्तन। तो इसका सही आंसर है दोस्तों जो कि है प्रकाश का आंतरिक अपवर्तन। जी हाँ, तो सॉरी दोस्तों परावर्तन। जी हाँ, तो प्रकाश का आंतरिक परावर्तन के कारण जो है हीरा अधिक चमकदार होता है। अब कहा जा रहा है हीरे को इस प्रकार काट बनाया जाता है जब कोई प्रकाश की किरणें इससे प्रवेश होती है तो इसके क्रांतिक कोण, जी हाँ, तो इसके क्रांतिक कोण कम होने के कारण, जी हाँ, तो कम होने के कारण इसमें प्रकाश का पूर्ण परावर्तन होता है जिससे हीरा ज़्यादा चमकदार दिखाई देता है। जी हाँ, तो ज़्यादा चमकदार दिखाई देता है। अब हीरा जो है वो कार्बन का एक अपरूप है, यानी कि एलोट्रॉप है, और यह कार्बन का सबसे शुद्धतम रूप है। जी हाँ, तो सबसे शुद्धतम रूप है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है कुछ इस प्रकार से है। कहा जा रहा है कौन सा रोग जीवाणु के कारण होता है? जी हाँ, तो कौन सा रोग जो है वो जीवाणु के कारण होता है? तो इसका सही आंसर है पेचिश। जी हाँ, तो जीवाणु जो है वो पेचिश के कारण, सॉरी दोस्तों, जीवाणु किसके कारण होता है? तो यहाँ पे ऑप्शन है पेचिस, बी में चेचक, डी सी में हैजा, और डी में तपेदिक। तो इसका सही आंसर जो है दोस्तों जीवाणु जो है सॉरी पे ये आपका हैजा होता है। जी हाँ, तो हैजा इसका सही आंसर है। अब देख लेते हैं जीवाणु जनित रोग कौन कौन से हैं। तो जीवाणु जनित रोग के लिए हमने एक ट्रिक यहाँ पे दिया है, पंडित का टीका न्यू है। जी हाँ, तो पंडित का टीका न्यू है। यहाँ पे जो है जो है एक सेंटेंस को पूरा करने के लिए हमने सिर्फ लगाया है। तो कौन कौन सा रोग होता है जीवाणु के कारण? तो प से प्लेग, डी से डिप्थीरिया, त से टाइफाइड, और का से काली खांसी, और टी से टिटनस, कु से कुष्ठ, और ट से यानी कि टी से फिर से टीबी जिसको क्षय रोग कहा जाता है, और न्यू का मतलब निमोनिया, और है का मतलब हैजा। जी हाँ, तो इसका मतलब यहाँ पे दिया हुआ है। तो हैजा ये है जो जीवाणु जनित रोग का जो है ये ट्रिक है। जी हाँ, तो जीवाणु जनित रोग का ये
ट्रिक है। आप चाहे तो इसको नोट भी कर सकते हैं या फिर डायरेक्टली याद भी कर सकते हैं। पंडित का टीका नींव है। प्लेग, डिप्थीरिया, टाइफाइड, टिटनस, सॉरी दोस्तों, काली खांसी, टिटनस, कुष्ठ, क्षय रोग, निमोनिया और हैजा, ये जीवाणु जनित रोग है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो हमारा अगला क्वेश्चन जो है वो कुछ इस प्रकार से है। जी हाँ, तो कहा जा रहा है विज्ञान की वह शाखा जिसमें जीवों का अध्ययन होता है। जी हाँ, तो विज्ञान की किस शाखा में जीवों का अध्ययन होता है? तो ऑप्शन ए में है पैलियोटोलॉजी, दूसरा ऑप्शन बी में है इकोलॉजी, ऑप्शन सी में है इथोलॉजी और ऑप्शन डी में है एंटोमोलॉजी। तो इसका सही आंसर जो है दोस्तों पैलियोटोलॉजी। जी हाँ, तो पैलियोटोलॉजी। जी हाँ, तो पैलियोटोलॉजी में इसका अध्ययन किया जाता है। अब था इकोलॉजी। तो इकोलॉजी में जो है वो पर्यावरण का अध्ययन किया जाता है। किसका अध्ययन किया जाता है? पर्यावरण का। और इथोलॉजी, तो इथोलॉजी में है जो पशु व्यवहार विज्ञान है। जी हाँ, तो इथोलॉजी में पशु व्यवहार विज्ञान का अध्ययन किया जाता है। और है एंटोमोलॉजी। जी हाँ, तो एंटोमोलॉजी में कीट विज्ञान का अध्ययन किया जाता है। जी हाँ, तो कीट विज्ञान का अध्ययन किया जाता है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो हमारा अगला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से पूछा जा रहा है। कहा जा रहा है जे थॉमसन ने, जी हाँ, तो जे थॉमसन ने किस की खोज के लिए भौतिकी में नोबेल पुरस्कार प्राप्त किया था? जी हाँ, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये वीवीआई क्वेश्चन है जो कि हमारे एग्जाम्स में बार बार लगातार ही पूछा जाता है। तो हमारे ऑप्शंस हैं न्यूक्लियस ए, और बी में है प्रोटॉन, सी में इलेक्ट्रॉन और डी में जो है न्यूट्रॉन है। तो इसका आंसर जो सही है वो कुछ इस प्रकार से है। जी हाँ, तो इलेक्ट्रॉन। जी हाँ, तो जे थॉमसन ने इलेक्ट्रॉन की खोज करी थी जिसके लिए उन्हें नोबेल पुरस्कार दिया गया था। अब है प्रोटॉन के खोजकर्ता कौन है? जी हाँ, तो प्रोटॉन के खोजकर्ता कौन है? तो रदरफोर्ड। न्यूट्रॉन के खोजकर्ता कौन है? तो जेम्स चैडविक। और न्यूक्लियस की खोजकर्ता रॉबर्ट ब्राउन। हमने कण के लिए एक ट्रिक बनाया था जो यहाँ पे नहीं दिया गया है, तो यहाँ पर दे देते हैं। है ईंट पर नाच। जी हाँ, तो ईंट पर नाच। तो इसका हम बता देते हैं कि क्या होता है। इस हो गया इलेक्ट्रॉन जिसके खोजकर्ता जो हैं वो टी से। जी हाँ, तो टी से यानी कि जेम्स चैडविक। जी हाँ, तो जेम्स चैडविक। पर यानी कि प्रोटॉन के खोजकर्ता रदरफोर्ड। और न यानी कि न्यूट्रॉन का खोजकर्ता जेम्स, सॉरी दोस्तों, चैडविक। जी हाँ, तो जेम्स चैडविक इसका सही आंसर हो गया। तो चलिए दोस्तों इस ट्रिक के साथ बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो हमारा अगला क्वेश्चन जो है कुछ इस प्रकार से है। कहा जा रहा है फाउंटेन पेन। जी हाँ, तो फाउंटेन पेन किस नियम पर काम करता है? जी हाँ, तो फाउंटेन पेन जो है वो किस नियम पर कार्य करता है? तो हमारा ऑप्शंस है गति की क्रिया, अपवर्तन की क्रिया, कोशिका क्रिया और प्रवर्तन की क्रिया। ये हमारे ऑप्शंस हैं। तो देख लेते हैं इसका सही आंसर क्या है। आप चाहे तो आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। तो इसका सही आंसर जो है वह है कोशिका क्रिया, यानी कि कैपिलरी क्रिया से यह काम करता है। अब है केशिका नली। जी हाँ, तो केशिका नली के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। एक ऐसी खोखली नली। जी हाँ, तो एक ऐसी खोखली नली जिससे त्रिज्या बहुत कम हो तथा एक समान हो केशिकन केशिक सॉरी दोस्तों, यहाँ पे कुछ छूट गया है। केशिका नली कहलाता है। जी हाँ, तो केशिका नली कहलाता है। केशिका नली में द्रव ऊपर चढ़ने या नीचे उतरने की क्रिया को केशिकत्व यानी कि कैपिलरी क्रिया कहलाती है। इसका सबसे बड़ा उदाहरण जो है वो बॉल पेन है। बॉल पेन जो है वो पृष्ठ तनाव पर काम करता है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है कुछ इस प्रकार से है। कहा जा रहा है सूर्य की उष्मा। जी हाँ, तो सूर्य की उष्मा पृथ्वी पर कैसे पहुंचती है? जी हाँ, तो सूर्य की उष्मा पृथ्वी पर कैसे पहुंचती है? तो ऑप्शन ए में है तेज गति द्वारा, ऑप्शन बी में विकिरण द्वारा, ऑप्शन सी में तरंगों द्वारा और ऑप्शन डी में कम गति द्वारा। तो इसका सही आंसर जो है दोस्तों कुछ इस प्रकार से है। जी हाँ, तो यह है विकिरण द्वारा। जी हाँ, तो सूर्य की उष्मा जो है एक किरण जो है हमारे यहाँ हमारे पृथ्वी पर विकिरण के द्वारा पहुँचती है। अब देख लेते हैं विकिरण के बारे में थोड़ा सा। विकिरण, जी हाँ, तो विकिरण ऊर्जा का एक स्वरूप है जो कि तरंगों या किसी परमाणु या अन्य निकाय द्वारा उत्सर्जित गतिशील उप परमाणविक कणों
के उच्च से निम्न ऊर्जा अवस्था की ओर होती है। जी हाँ, तो अवस्था की ओर होती है या फिर चलती है। मुख्यतः जो है विकिरण 3 प्रकार के होते हैं। जी तो मुख्यतः जो है विकिरण 3 प्रकार के होते हैं। कौन कौन से? अल्फा, बीटा और गामा। जी हाँ, तो अल्फा, बीटा, गामा। जी हाँ, तो गामा, ये 3 प्रकार के किरण विकिरण होते हैं। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से है। कहा जा रहा है निकट दृष्टि दोष। जी हाँ, तो निकट दृष्टि दोष को किस लेंस का प्रयोग करके ठीक किया जा सकता है? जी हाँ, तो निकट दृष्टि दोष को किस लेंस का प्रयोग द्वारा ठीक किया जाता है? तो ऑप्शंस में है उत्तल लेंस, ऑप्शन बी अवतल लेंस, ऑप्शन सी कठोर लेंस और ऑप्शन डी सामान्य लेंस। तो इसका सही आंसर जो होगा दोस्तों वो होगा अवतल लेंस। जी हाँ, तो अवतल लेंस का प्रयोग करके हम लोग निकट दृष्टि दोष को ठीक कर सकते हैं। निकट दृष्टि दोष को मायोपिया कहा जाता है। जी हाँ, तो निकट दृष्टि दोष को मायोपिया कहा जाता है। जी हाँ, तो अब है दूर दृष्टि दोष के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। तो दूर दृष्टि दोष को हम लोग हाइपर मायोपिया या फिर हाइपरमेट्रोपिया कहते हैं। इस दृष्टि दोष में जो है मनुष्य दूर की वस्तुओं को स्पष्ट दिखाई पड़ती है परंतु नजदीक की वस्तु जो है वो दिखाई नहीं पड़ती है। जी हाँ, तो नजदीक की वस्तु जो है दिखाई नहीं पड़ती। और इसे ठीक करने के लिए जी हाँ, तो इसे ठीक करने के लिए उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है। जी हाँ, तो उत्तल लेंस का प्रयोग किया जाता है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है कुछ इस प्रकार से है। कहा जा रहा है कौन सा ब्लड ग्रुप, जी हाँ, तो कौन सा ब्लड ग्रुप जो है सर्वदाता यानी कि यूनिवर्सल डोनर ब्लड ग्रुप है? तो ऑप्शन ए में है ए ब्लड ग्रुप, बी में ओ ब्लड ग्रुप, ऑप्शन सी में जो है बी ब्लड ग्रुप और ऑप्शन डी में ए बी ब्लड ग्रुप। तो इसका सही आंसर जो होगा दोस्तों कुछ इस प्रकार से होगा समूह ओ। जी हाँ, तो ओ ब्लड ग्रुप के व्यक्ति जो होते हैं वो यूनिवर्सल डोनर होते हैं। एक और होता है दोस्तों सर्वग्राही रक्त समूह जिसे हम यूनिवर्सल रिसीवर कहते हैं। जी हाँ, तो यूनिवर्सल रिसीवर कहते हैं। तो इसका सही आंसर है यूनिवर्सल रिसीवर। जी हाँ, तो यूनिवर्सल रिसीवर में ए बी आता है जो कि सभी से जी हाँ, तो सभी से जो है वो ब्लड ले सकता है। जी हाँ, तो सभी से ब्लड ले सकता है। और रक्त समूह ओ यानी कि ब्लड ग्रुप ओ जो है वो सभी को ब्लड दे सकता है। जी हाँ, तो सभी को ब्लड जो है वो दे सकता है। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से है। जी हाँ, तो कहा जा रहा है फुहारा। जी हाँ, तो फुहारा किस सिद्धांत पर काम करता है? ऑप्शन ए कोशिका सिद्धांत पर, ऑप्शन बी बर्नौली सिद्धांत पर, ऑप्शन सी न्यूटन के सिद्धांत पर और ऑप्शन डी हैग्रो के सिद्धांत पर। जी हाँ, तो आप लोग आंसर दीजिए, मैं तो आंसर बता ही दूंगा। तो इसका सही आंसर जो है दोस्तों बर्नौली के सिद्धांत पर। जी हाँ दोस्तों, फुहारा जो है वो बर्नौली के सिद्धांत पर काम करता है। और ये बर्नौली है कौन? तो डच के, जी हाँ, तो डच के स्विस गणितज्ञ डैनियल बर्नौली, इसका इनका पूरा नाम है। ये डच के हैं जो कि एक गणितज्ञ थे। जी हाँ, तो इनका पूरा नाम डैनियल बर्नौली है। और दिन जान लेते हैं थोड़ा सा। कहा जा रहा है किसी प्रवाह में, जी हाँ, तो किसी प्रवाह में तरल का वेग बढ़ाने पर यह तरल को स्थितिज ऊर्जा में कमी होती है। जी हाँ, तो स्थितिज ऊर्जा में जो है कमी होती है या उस स्थान पर दाब में कमी हो जाती है जिसे हम लोग बर्नौली के सिद्धांत के नाम से जानते हैं। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा कुछ अगला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से है। कहा जा रहा है एनेमोमीटर। जी हाँ, तो एनेमोमीटर क्या मापने के काम आता है? जी हाँ, तो एनीमोमीटर किस चीज को मापने के काम में आता है? तो ऑप्शन ए में है ध्वनि की तीव्रता, ऑप्शन बी वायु दाब मापने में, ऑप्शन सी पवन का वेग मापने में, ऑप्शन डी गाड़ी का स्पीड मापने में। तो इसका सही आंसर दो तो पवन का वेग मापने में। जी हाँ, तो एनीमोमीटर का प्रयोग जो है वो पवन का वेग मापने में किया जाता है। अब है ऑडियोमीटर, थोड़ा सा देख लेते हैं और कि ध्वनि मापने में किसका प्रयोग होता है? तो ऑडियोमीटर। जी हाँ, तो ध्वनि मापने में ऑडियोमीटर का। और जो है उपकरण वायु दाब मापने का, जी हाँ, तो वायु दाब मापने का बैरोमीटर। और
मोटर गाड़ी का स्पीड मापने जो है स्पीडोमीटर का प्रयोग किया जाता है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से है। जी हाँ, तो कहा जा रहा है मानव नेत्र। जी हाँ, तो मानव नेत्र में होता है तो क्या होता है? अवतल लेंस, ऑप्शन ए, ऑप्शन बी उत्तल दर्पण, ऑप्शन सी उत्तल लेंस, ऑप्शन डी अवतल दर्पण। तो इसका सही आंसर जो है दोस्तों उत्तल लेंस है। जी हाँ, तो इसमें सही आंसर है उत्तल लेंस। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है कुछ इस प्रकार से कहा जा रहा है पौधों में, जी हाँ, तो पौधों में जल तथा खनिज लवणों का संचालन किसके द्वारा होता है? जी हाँ, तो पौधों में जल तथा खनिज लवणों का जो है संचालन किसके द्वारा होता है? तो ऑप्शन ए में है जाइलम, ऑप्शन बी फ्लोएम और ऑप्शन सी हरे शैवाल और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर जो है दोस्तों वो है जाइलम। जी हाँ, तो जाइलम के द्वारा पौधों के अनेक भागों में संचरण किया जाता है। और फ्लोएम के बारे में थोड़ा जान लेते हैं। भोजन को पत्तियों से लेकर, जी हाँ, तो भोजन को पत्तियों से लेकर पौधे के अन्य भागों में भंडारण अंगों तक पहुंचाता है। जी हाँ, तो फ्लोएम जो है अन्य भागों में भंडारण अंगों तक पहुंचाता है, यानी कि फल के पास पहुंचाता है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन कुछ इस प्रकार से कहा जा रहा है सेल। जी हाँ, तो सेल का नाम, जी हाँ, तो सेल का नाम किस जीव वैज्ञानिक के सर्वप्रथम दिया? जी हाँ, तो सेल का नाम जो है किस जीव वैज्ञानिक ने सर्वप्रथम दिया था? तो ऑप्शन ए में है ग्रेगरी जॉन मेंडल, ऑप्शन बी में रॉबर्ट हुक, ऑप्शन सी में पुरकिंजे और ऑप्शन डी में इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर जो है दोस्तों आंसर है रॉबर्ट हुक। जी हाँ, तो रॉबर्ट हुक ने जो है वो सेल यानी कि सेल का नाम दिया था। और दूसरे में था ग्रेगरी जॉन मेंडल। तो जो ग्रेगरी जॉन मेंडल जो हैं वो अनुवांशिकी के जनक है। जी हाँ, तो अनुवांशिकी के जनक हैं ग्रेगरी जॉन मेंडल। और पुरकिंजे, जी हाँ, तो पुरकिंजे जो है वो जीव द्रव्य, जी हाँ, तो जीव द्रव्य शब्द का प्रयोग सबसे पहले इन्होंने किया था। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है कुछ इस प्रकार से कहा जा रहा है भोपाल दुर्घटना में, जी हाँ, तो भोपाल दुर्घटना में किस गैस का रिसाव हुआ था? ऑप्शन ए मिथाइल आइसोसाइनेट, ऑप्शन बी कार्बन डाइऑक्साइड, ऑप्शन सी कार्बन डाई ऑक्साइड। सर दोस्तों यहाँ पे कार्बन मोनोऑक्साइड होना चाहिए था, कार्बन डाइऑक्साइड हो गया है। ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर जो है दोस्तों मिथाइल आइसोसाइनेट है। जी तो मिथाइल आइसोसाइनेट जो है वो भोपाल त्रिशादी कांड में रिसाव हुआ था। इसका फॉर्मूला जो है, इसका फॉर्मूला क्या होता है? तो C2H3NO। जी हाँ, तो C2H3NO हुआ था। अब देख लेते हैं कि ये कब हुआ था। तो ये 2 दिसंबर 1984 को हुआ था। जी हाँ, तो 2 दिसंबर 1984 को भोपाल के यूनियन कार्बाइड की फैक्ट्री से मिथाइल आइसोसाइनेट का रिसाव हुआ था। और कुछ घंटों के अंदर ही लाखों लोग अपनी जी हाँ, तो लाखों लोगों को अपनी चपेट में ले लिया था। हजारों लोगों की मौत हो गई थी और लाखों लोग बुरी तरह से प्रभावित हो गए थे। इसीलिए जो है इस दिन को हमेशा भोपाल त्रिशादी कांड के रूप में जाना जाता है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है कुछ इस प्रकार से कहा जा रहा है मलेरिया परजीवी तथा, जी हाँ, तो मलेरिया परजीवी तथा अमीबा को किस श्रेणी में रखा जाता है? ऑप्शन ए प्रोटोजोआ, ऑप्शन बी एंजाइम, ऑप्शन सी न्यूट्रोफिल्स और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर जो है दोस्तों वो है प्रोटोजोआ। जी हाँ, तो मलेरिया जो है प्रोटोजोआ के कारण होता है। जी हाँ, तो अब देख लेते हैं मलेरिया किसके किसके कारण यानी कि कौन कौन से जीव के कारण होता है। तो मलेरिया जो है मादा एनोफ्लीज मच्छर के काटने से होता है। जी हाँ, तो मादा एनोफ्लीज मच्छर के काटने से होता है। अब एंजाइम क्या है? एंजाइम जो है पेट में भोजन को पचाने के लिए आवश्यक होती है। जी हाँ, तो एंजाइम जो है पेट में भोजन को पचाने के लिए आवश्यक द्रव्य है। अब है न्यूट्रियोफिल्स। जी हाँ, तो न्यूट्रियोफिल्स क्या है? तो एक सामान्य प्रकार का सफेद रक्त कोशिका, जी हाँ, तो सफेद रक्त कोशिका जो कि खासकर जीवाणुओं के कारण होने वाले संक्रमण से लड़ने में महत्वपूर्ण भूमिका अदा करती है। जी हाँ, तो यानी कि यह बीमारी को फैलने से रोकता है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है कुछ इस प्रकार से कहा जा रहा है मनुष्य की, जी हाँ, तो मनुष्य की आंसू में
कौन सा एंजाइम होता है? जी हाँ, तो मनुष्य की आंसू में कौन सा एंजाइम होता है? ऑप्शन ए लाइसोसोम, ऑप्शन बी लैक्टिक अम्ल और ऑप्शन सी विटामिन के, ऑप्शन डी लिम्फोसाइट। तो इसका आंसर जो है वो सही आंसर है लाइसोसोम। जी हाँ, तो लाइसोसोम जो है मनुष्य की आंसू में उपलब्ध होता है। अब देख लेते हैं लैक्टिक एसिड। तो इस अम्ल से मांसपेशियों में जमाव होने के कारण मनुष्य को थकान महसूस होता है। जी हाँ, तो जब हम लोग थकान महसूस करते हैं तो इसी अम्ल के कारण हमारे मांसपेशियों में लैक्टिक अम्ल का जमाव हो जाता है, जिससे हमें थकान और दर्द भी कुछ कुछ महसूस होता है। अब देख लेते हैं विटामिन के का। तो विटामिन के जो है मानव शरीर में रक्त का थक्का बनाने में महत्वपूर्ण योगदान देता है। जी हाँ, तो महत्वपूर्ण योगदान देता है शरीर के अंदर नहीं, शरीर के बाहर। जब किसी प्रकार से कट जाता है, छिल जाता है, तो शरीर के बाहर जैसे ही रक्त आता है तो विटामिन के कारण हमारे शरीर के बाहर ब्लड आते ही रक्त का थक्का, जी हाँ, तो यानी कि वह जो है फ्रीज हो जाता है। अब है लिम्फोसाइट। तो लिम्फोसाइट रुधिर, जी हाँ, तो रुधिर के प्लाज्मा में एंटीबॉडी निर्मित होता है। जी हाँ, तो रुधिर के प्लाज्मा में एंटीबॉडीज निर्मित होता है, यानी निर्मित करता है लिम्फोसाइट। अगले क्वेश्चन की ओर चलेंगे। तो हमारा अगला क्वेश्चन जो है वनस्पति घी। जी हाँ, तो वनस्पति घी के निर्माण में कौन सी गैस प्रयुक्त होती है? तो वनस्पति घी के निर्माण में जो है कौन सी गैस प्रयुक्त होती है? तो ऑप्शंस हैं बोरेक्स ए, ऑप्शन बी हाइड्रोजन, ऑप्शन सी नाइक्रोम और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर जो है दोस्तों वो है हाइड्रोजन। जी हाँ, तो वनस्पति घी को बनाने के लिए हाइड्रोजन का प्रयोग किया जाता है। अब देख लेते हैं बोरेक्स को। तो बोरेक्स जो है वो पायरेक्स कांच को अधिक समत सामर्थ्य बनाने के लिए प्रयोग किया जाता है। अब नाइक्रोम, इसका प्रयोग जो है प्रातः प्रतिरोधक तार बनाने में होता है, यानी कि नाइक्रोम हीटिंग कॉइल के रूप में प्रयोग किया जाता है, जिसे हीटर में भी हीटिंग एलिमेंट में प्रयोग किया जाता है इसका। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है कुछ इस प्रकार से कहा जा रहा है वायु में, जी तो वायु में किसकी अधिकता होने पर पेड़ों की पत्तियां काली होकर गिर जाती है? तो ऑप्शन ए N2X, ऑप्शन बी SO2, ऑप्शन सी हीलियम और ऑप्शन डी कार्बन डाइऑक्साइड। तो इसका सही आंसर जो है वो है SO2। जी हाँ, तो SO2 इसका सही आंसर है। अब देख लेते हैं NOx क्या है? तो सुपरसोनिक वायुयान समताप मंडल में NOx, जी हाँ, तो NOx पदार्थ विसर्जित करते हैं। अब है हीलियम। तो हीलियम जो है वायुयान के टायरों में भरे जाते हैं, जिससे जो है ये गैस हल्की होती है और जब किसी कारणवश, जी हाँ, तो और जब किसी कारणवश वायुयान में आग लग जाती है तो यह गैस जो है आग को बुझाने में मदद करती है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है कुछ इस प्रकार से कहा जा रहा है परमाणु के नाभिक में होते हैं। जी हाँ, तो परमाणु के नाभिक में क्या क्या होता है? तो ऑप्शन ए न्यूट्रॉन इलेक्ट्रॉन, ऑप्शन बी सिर्फ इलेक्ट्रॉन, ऑप्शन सी सिर्फ प्रोटॉन यहाँ पे होना चाहिए, तो दोस्तों इलेक्ट्रॉन ही लिखा गया, कोई दिक्कत नहीं। ऑप्शन डी प्रोटॉन व न्यूट्रॉन। तो इसका सही आंसर जो है दोस्तों ऑप्शन डी, यानी कि प्रोटॉन व न्यूट्रॉन। जी हाँ, तो प्रोटॉन व न्यूट्रॉन जो है वो इनके नाभिक में उपस्थित होते हैं। जी हाँ, तो नाभिक में उपस्थित होते हैं। और इलेक्ट्रॉन, जी हाँ, तो इलेक्ट्रॉन जो है वो इनके बाहरी सेल में, जी हाँ, तो वो ये इनके बाहरी सेल में उपस्थित होते हैं, चक्कर काटते रहते हैं। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है कुछ इस प्रकार से है दोस्तों न्यूट्रॉन की खोज, जी हाँ, तो न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? जैसा कि हमने ऊपर बताया था ईट परनाज, तो वो ये क्वेश्चन जो है वो उसी ट्रिक पर रिलेटेड है। तो न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? तो ऑप्शन ए थॉमसन, ऑप्शन बी एडरसन, ऑप्शन सी चैडविक और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर आप लोगों को पता है क्योंकि मैंने ऊपर बता रखा था। तो इसका सही आंसर है न्यूट्रॉन के खोजकर्ता जो हैं वो हैं चैडविक। जी हाँ, तो चैडविक। और एडरसन जो है वो पॉजिट्रॉन के खोज करता है। जी हाँ, तो पॉजिट्रॉन के खोज करता कौन है? तो एडरसन। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है कुछ इस प्रकार से कहा जा रहा है किस तत्व के, जी हाँ, तो किस तत्व के सर्वाधिक समस्थानिक होते हैं? तो इसका
सही ऑप्शन आपको चूज करना है। ऑप्शन ए में है यूरेनियम, ऑप्शन बी हाइड्रोजन, ऑप्शन सी पोलोनियम और ऑप्शन डी रेडियम। तो इसका सही आंसर जो है दोस्तों वो है पोलोनियम। जी हाँ, तो पोलोनियम का जो है सबसे अधिक होता है। और कुछ देखा जा रहा है, यहाँ पे बोला जा रहा है, कहा जा रहा है जिनकी परमाणु संख्या समान होती है, तो जिनकी परमाणु संख्या समान होती है परंतु भार अलग अलग होता है उसे समस्थानिक कहा जाता है। और सबसे ज्यादा समस्थानिक किसके हैं, तो पोलोनियम के हैं। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है कुछ इस प्रकार से कहा जा रहा है न्यूक्लियर रिएक्टर। जी तो न्यूक्लियर रिएक्टर में न्यूट्रॉन को किसके अवमंदित किससे अवमंदित किया जाता है। ऑप्शन ए मॉडरेटर, ऑप्शन बी नियंत्रण छड़, ऑप्शन सी शीतल प्रणाली, ऑप्शन डी विखंडनीय पदार्थ। तो इसका सही आंसर जो है दोस्तों वह है मॉडरेटर, तो जिसे मंदक के रूप में कहा जाता है। और सबसे अच्छा मंदक जो है वो ग्रेफाइट है। जी तो सबसे अच्छा मंदक जो है वो ग्रेफाइट, जो कि पेंसिल के सिक्के के रूप में प्रयोग होता है। अब कहा जा रहा है कुछ का इसके लिए भारी जल का भी प्रयोग किया जाता है, ग्रेफाइट का भी प्रयोग किया जाता है, अथवा बेरिलियम। जी तो बेरिलियम ऑक्साइड का प्रयोग किया जाता है। भारी जल का सूत्र जो है D2O होता है। जी तो D2O होता है, जो कि सबसे अच्छा मंदक भी माना जाता है। ग्रेफाइट के बाद यह अच्छा मंदक के रूप में प्रयोग होता है। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है कुछ इस प्रकार से है, कहा जा रहा है निम्नलिखित में से, जी तो निम्नलिखित में से कौन सी ग्रीन हाउस गैस है। जी तो कौन सी ग्रीन हाउस गैस है। ऑप्शन ए ओजोन, ऑप्शन बी ऑक्सीजन, ऑप्शन सी नाइट्रोजन, ऑप्शन डी कार्बन डाइऑक्साइड। तो इसका सही आंसर जो है दोस्तों कार्बन डाइऑक्साइड। जी तो ग्रीन हाउस गैस के नाम से कार्बन डाइऑक्साइड को जाना जाता है। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो कुछ इस प्रकार से कहा जा रहा है नाभिकीय रिएक्टर में, जी तो नाभिकीय रिएक्टर में इनमें से कौन सा ईंधन का काम करता है। ऑप्शन ए डीजल, ऑप्शन बी कोयला, ऑप्शन सी यूरेनियम, ऑप्शन डी रेडियम। तो इसका सही आंसर जो है दोस्तों वो है यूरेनियम। जी तो यूरेनियम जो है नाभिकीय रिएक्टर में ईंधन के रूप में कार्य करता है। अब देख लेते हैं इसके बारे में थोड़ा सा। कहा जा रहा है इसमें जी तो इसमें नाभिकीय विखंडन की नियंत्रण श्रृंखला अभिक्रिया के द्वारा ऊर्जा उत्पन्न करती है। जी तो ऊर्जा उत्पन्न की जाती है जिससे अनेक लाभदायक कार्यों में उपयोग किया जाता है। समझ गए होंगे आप लोग दोस्तों। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है वो कुछ इस प्रकार से कहा जा रहा है वे पौधे, जी तो ये वे पौधे जिनमें कभी पुष्प नहीं बनते हैं वो क्या कहलाते हैं। जी तो वे पौधे जो कभी भी जिसमें फूल नहीं खिलते हैं वो कौन सा पौधा कहलाता है। ऑप्शन ए क्रिप्टोगेम्स, ऑप्शन बी फेरे फेनेरोगेम्स, ऑप्शन सी जिम्नोस्पर्म और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर जो है दोस्तों वो है क्रिप्टोगेम्स। जी तो जिनमें कभी भी फूल नहीं लगते हैं वो क्रिप्टोगेम्स कहलाते हैं। अब इसके बारे में थोड़ा जान लेते हैं। कहा जा रहा है जिनमें प्रजनन जिनमें प्रजनन बीजाणुओं की सहायता से होती है। यह तो जिनमें प्रजनन जो है बीजाणुओं की सहायता से होते हैं और बीज उत्पन्न होते हैं, यानी कि क्रिप्टोगेम्स में फूल नहीं लगते लेकिन उनका प्रजनन जो है बीजाणुओं के कारण होते हैं। जी हाँ तो और जैसे कि इन पौधों में है शैवाल, लाइकेन, मॉस और फर्न, ये क्रिप्टोगेम्स के एग्जाम्पल्स हैं। जी हाँ तो अब देख लेते हैं फेनेरोगेम्स। जी हाँ तो फेनेरोगेम्स जो फूल फल एवं बीज उत्पन्न करते हैं वो फेनेरोगेम्स कहलाते हैं। जी हाँ तो जो फूल फल और बीज तीनों ही उत्पन्न करते हैं वो फेनेरोगेम्स कहलाते हैं। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तुम्हारा अगला क्वेश्चन जो है कुछ इस प्रकार से है, कहा जा रहा है हल्दी। जी तो हल्दी के पौधे का खाने योग्य हिस्सा कौन सा होता है। जी तो हल्दी के पौधे का खाने योग्य हिस्सा कौन सा होता है। ऑप्शन ए जड़, ऑप्शन बी फल, ऑप्शन सी प्रकंद और ऑप्शन डी कंद। तो इसका सही आंसर जो है दोस्तों कुछ इस प्रकार से है, वह है प्रकंद। जी तो हल्दी का खाने योग्य हिस्सा प्रकंद होता है। अब जड़ का कुछ एग्जाम्पल देख लेते हैं। जी तो जड़ का तो गाजर, मूली और शकरकंद। जी तो गाजर, मूली और शकरकंद का हम लोग जड़ जो है खाने के रूप में प्रयोग करते हैं। और प्रकंद में एक और है अदरक। जी तो हल्दी और अदरक जो है वो प्रकंद का रूप जो है जिसको हम लोग खाने में प्रयोग करते हैं। और कंद यानी कि तना में बहुत सारा आता है जिसमें हमने एक आलू का उदाहरण दिया है। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। तो हमारा अगला क्वेश्चन सॉरी दोस्तों ये हमारे वीडियो का सबसे लास्ट क्वेश्चन था। तो दोस्तों आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक कर दीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर भी
कर दीजिए। जी हाँ, तो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर भी कर दीजिए। और साथ ही साथ जिन लोगों ने हमारे चैनल स्टडी वाईफाई जीके की दुनिया को अभी तक सब्सक्राइब नहीं करा है तो नीचे के दिए गए रेड बटन को दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बगल वाले बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप लोगों को मिल सके। और इस वीडियो को देखने के बाद कोई सूचना सुझाव या फिर शिकायत है तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में जाकर कमेंट कर सकते हैं, जिससे हम बेहतर से बेहतर वीडियो बनाने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। जल्द ही हमारा अगला पार्ट आएगा। तो इस वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।